सो दोस्तों आज मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपकी भी बुलेट के इंजन में टिक टिक करके साउंड आता है और वो काफी आपको इरिटेट करता है, वो साउंड होता किस चीज का है। जब हमारी क्लासिक 350 का इंजन खुला तब ये बात मेरे को पता लगी, तो आज सोचा मैंने आपको भी बता दूं ये बात। तो यार वो साउंड होता है हमारी टाइमिंग गरारीज का। जब हमारी टाइमिंग गरारीज की एडजस्टमेंट काफी ज्यादा बेकार होती है, वो तब भाई टिक टिक करके साउंड करती है, क्योंकि हमारी टाइमिंग गरारीज हो चुकी होती है ढीली। फिर उसकी सेटिंग होती है, वो मैकेनिक ही कर सकता है, आप घर पर नहीं कर सकते। अगर आपको भी आता है भाई इंजन का काम तभी कर सकते हो। और जब आप इन गरारीज को एकदम सेट कर दोगे, इनकी सेटिंग एकदम बिठा दोगे, तब बिल्कुल भी आपके इंजन में वो टिक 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 करके नॉइस नहीं आएगी और आपकी बाइक एकदम साइलेंट हो जाएगी। फिर आपको कोई ज्यादा इसमें साउंड देखने को नहीं मिलेगा। बाकी बुलेट के इंजन में भाई साउंड आता ही आता है। टाइमिंग गरारी भैया ने फिट कर दी, उसके बाद इसकी जो मैग्नेट होती है जो करंट बनाती है वो भी भैया ने फिट कर दी। इस तरफ की भैया ने पैकिंग लगा दी। उसके बाद जो यहाँ का पैनल होता है, जो RH कवर होता है, वो भैया लगाएंगे। अब मिलते हैं भाई आपसे नेक्स्ट पार्ट में।